अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। सो जी एक और दिन में आप लोगों का स्वागत है। इस वक्त मैं अपने बिल्कुल घर के पास मौजूद हूँ और कुछ दोस्तों का इंतज़ार कर रहा हूँ। इंशाल्लाह आज हमारा एक समिट होने जा रहा है। सो कौन सा समिट है वो बाद में बताएंगे, पहले दोस्त वगैरह आ जाए। बाकी मौसम एक बार देखो आप लोग। कंदे मळजाली मळदिराले शिनको अस्सलामुअलैकुम संगल अस्सलामुअलैकुम मुसला वين जातीर है बराबर هذا شربات وسوي يا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون सो जी अब हम निकल चुके हैं अपने गांव से और भाई लोग भी आ चुके हैं। सो जी अब बाईपास पे लग चुके हैं। सो जी पेट्रोल का तो सीन हो गया। और सो भाई लोग अभी हम लोग पहुंच चुके हैं हया से रही बाजार। हाँ तो जी ये है हया से रही बाजार। यहाँ से आप कह सकते हैं मैदान का सारे इलाके जाते हैं वो सारे यहाँ से स्टार्ट होते। और ये है हया से रही का बाजार, काफ़ी रौनक वाला है। और आपको आवाज़ भी सही से सुनाई नहीं दे रहे होंगे क्योंकि अभी मैं ही आईफोन का हैंड फ्री इस्तेमाल कर रहा हूँ। सो जी हाल सो जी ये बाइक है हमारी और यहाँ पे है नुमान भाई। और सुबह सुबह बड़ी मुश्किल से उठती है, बाकी रात को आए थे वैसे। और ये है मुजीब भाई जो कि मेरे साथ आ रहा था बाइक पे। और ये है साजिद भाई। और तीनों आपस में कज़न है सिवाय मेरे। और बेसिकली हम रुके हुए थे। ये जो नज़ारा है ये आप लोग देखो, इसको बिनौल डेयरी कहते हैं बेसिकली। और मेरे ख्याल में जो वो वाली साइड है वो बेसिकली एक ग्राउंड भी है क्योंकि इसको पहले भी मैंने विज़िट किया था। बाकी ये है चावल की खेत और ये मेरे ख्याल में एक नदी आ रही है जो आगे हमें देखने को मिलेगी। तो अब चलते हैं। और एक दफ़ा बादल देखो भाई साहब, सारे पहाड़ जो है बिल्कुल गायब है। भाई लोग मौसम देखो यार, एक बार यकीन करे हमें जो है वो पहाड़ दिख रहे हैं अभी। और वाटरफॉल जो है वो फिर से गायब हो गया क्योंकि राइट साइड पे अभी काफ़ी घर वगैरह है, पेड़ वगैरह है, सो उसकी वजह से हमें नहीं दिख रहे हैं। लेकिन ये पक्की रोड है और ये पिछली साल भी ऐसा ही था माशाल्लाह से। सो बहुत अच्छी बात है क्योंकि लोग जो है बहुत जल्दी यहाँ पे पहुँच जाते हैं। अब मुझे नहीं पता हम एग्जैक्टली कितने टाइम से जो है अभी यहाँ तक ट्रैवल करके आ चुके हैं, लेकिन सो जी अभी यहाँ से मेरे ख्याल में
कोई 3 किलोमीटर जो है हमारा रास्ता अभी बाकी है। और एक दफ़ा यहाँ पे आप देख लो, यहाँ की जो ग्रीनरी है ओके कितनी है। लाइक आप बेसिकली गुम्बद मंडी की साइड जो है हम अभी जा रहे हैं। सबसे पहले हम जो वायरल वाटरफॉल है उसको देखेंगे, फिर उसके बाद जो है इंशाल्लाह आगे की तरफ जो है वो हाइकिंग करेंगे। ऊपर ये जो पहाड़ आप लोगों को नज़र आ रहे हैं ना, यही पहाड़ है मेरे ख्याल में। बस अभी एग्जैक्टली नहीं कह सकता क्योंकि काफ़ी जो है धुंध है अभी इस वक्त। तो भाई लोग यहाँ पे तो अबशार के लिए हम रुके हुए, थोड़ा सा हाइकिंग है यहाँ से। बाइक हमने पीछे लगा दी, लोकल बंदा मिला, बाकी नुमान भाई आगे और ये लोग सबसे पीछे। तो भाई लोग हम लोग पहुंच चुके अबशार। हाइकिंग था कोई 20-25 मिनट के आसपास और बिल्कुल नीचे है अभी, लेकिन अभी मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता। आप सामने वाला जो है वो देख सकते हैं इस वक्त। ये देख लें, ये ऊपर की साइड है और भी इस तरह 4-5 है, लेकिन उसके लिए हाइकिंग करनी पड़ती है। बाकी हम नीचे से आप लोगों को दिखाते हैं कि अबशार किस तरह का है, ये किस्म के नज़ारे। सो जी अबशार की नीचे वाले साइड पे हम लोग आ गए। अब नीचे से देखें, हवा यहाँ तक जो है आती है, साथ में साथ पानी के जो पशम होते हैं वो बूंद भी यहाँ पे आते हैं बिल्कुल। अगर यकीन नहीं आता तो ये देख लो, ये पौधे हिल रही है, कोई हवा नहीं है लेकिन वहाँ से आती है बूंदे भी, हवा भी। अब आगे देखो, भाई लोग हमारा जो प्लान था समिट का वो कैंसिल हो चुका है, क्योंकि कुछ सिक्योरिटी वाले जो है आप कह सकते हैं मसले थे, उनके वजह से हमने वो प्लान जो है डिले कर दिया अभी के लिए। और यहाँ पे दूसरा वाटरफॉल है जिसकी लेंथ जो है माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है, और अभी आप लोगों को दिखाऊंगा मुख्तलिफ़ एंगल से। बाकी आप देख ले और बताएं ये कैसा लगा, क्योंकि यहाँ पे कोई नहीं आता अभी भी। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कोई आबादी वगैरह नहीं है, सिर्फ हम 4 लोग जो है वो यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो भाई लोग दूसरे वाटरफॉल पे हम पहुँच चुके हैं जो कि अनएक्सप्लोर्ड है, कोई बंदा आज तक नहीं आया इस पे। और हम लोग जो है खाने पीने का ज़रा सिस्टम बनाते हैं अभी। ये देख लो, मजीद भाई यहाँ पे है, साजिद भाई यहाँ पे है, और ये उमान भाई है, और ये हम भी सब बैठे हुए हैं।
बाबा जी हमारे लोकल गाइड है और माशाल्लाह बहुत ही अच्छे से जो है हमें गाइड कर रहे हैं। और अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं ताकि इस जो वाटरफॉल को जो है और अच्छे से और करीब से जो है देख सके। बाकी बाबा जो है बहुत मस्त है माशाल्लाह, बहुत मेहमान नवाज है। ये वाटरफॉल का है और ये साफ का ये आज ये हमें जो है ज़बरदस्ती अपने पास जो है रुकवाया भी और चाय भी पिलाए। बाकी मेहमान नवाजी की बात करें तो भाई साहब दिल खुश हो गया। और यकीन करें हमारा जो समिट का प्लान था वो कैंसिल हो गया, तो दूसरा प्लान बन गया था, लेकिन इनकी वजह से हमने वो कैंसिल कर दिया क्योंकि बंदा बड़ा नाइस है। और यकीन करें तो भाई लोग ये है दूसरा वाटरफॉल। बेसिकली ये वाटरफॉल स्टेप बाय स्टेप जो है बना हुआ है, तो ये देख लो। बाकी धुंध वगैरह बहुत ज़्यादा है, ये देख लो भाई साहब, विजिबिलिटी जो है बिल्कुल ज़ीरो हो गई है अभी। सो भाई लोग हमारा ये टूर ख़त्म होता है यहाँ पे। आप लोग को लास्ट नज़ारा दिखाता हूँ वाटरफॉल का, फिर हम यहाँ से निकल पड़ते हैं। अभी धुंध भी है, सो एंजॉय।